हेलो गाइस, वेलकम बैक। देखिए ये है इन्फिनिक्स ज़ीरो 8 फ़ोन में ईयरपीस प्रॉब्लम है, साउंड नहीं आ रहा है। तो इसको हम सॉल्व करेंगे। स्टेप बाय स्टेप देखते रहिए, वीडियो को स्किप मत करिए, नहीं तो आपको फुल इन्फॉर्मेशन नहीं मिलेगा। देखिए इसको हमने एक सीक्रेट तरीके से रिपेयर किया है, आप देख लीजिए स्टेप बाय स्टेप। पहले हम कनेक्शन चेक करके देखेंगे क्या ये लाइन ठीक है क्या नहीं। देखिए एकदम ठीक है, स्पीकर भी ठीक है। तो प्रॉब्लम कहाँ है आगे देखते रहिए, हम सब दिखाता है। ठीक है, कॉइल से भी कनेक्शन ठीक है, बोर्ड में कनेक्शन बिल्कुल ओके है। प्रॉब्लम यहाँ से है, देखिए यहाँ पे कनेक्शन है बट बोर्ड में फिटिंग करने पर ये स्पीकर टच नहीं कर रहा है। तो हम ये सीक्रेट टिक्स, इसको हम डायरेक्ट स्पीकर से बोर्ड में डायरेक्ट जंपर कर देंगे, ताकि फ़ोन आप गिर भी जाए तो ये कनेक्शन नहीं टूटेगा। ठीक है, इस तरह से देख लीजिए, स्टेप बाय स्टेप देखते रहिए। हम आगे दिखाता है क्या हम करें ये वीडियो में। ठीक है दोस्तों, वीडियो को आप वॉच तो कर रहे हो बट लाइक नहीं कर रहे हो, शेयर नहीं कर रहे हो और सब्सक्राइब करना तो भूल ही गए हो। तो एक सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर कर दीजिए। आपके लिए नया जो अभी के टाइम पे जो प्रॉब्लम फेस मार्केट में आ रहे हैं वो सभी आपके लिए हम हाजिर करेंगे एक स्टेप बाय स्टेप। देखिए हम स्पीकर से बोर्ड तक डायरेक्ट जंपर वायर से जंपर कर देंगे ताकि कनेक्शन स्टेबिलिटी रहे। ठीक है, देखिए ये है मेन इसका सीक्रेट टिक्स, आपको कोई नहीं बताएगा। हो गया ना, ये फ़ोन 2-3 शॉप में घूर के हमारे पास आए तो हम इसको एक बार में सॉल्व कर दिया। देखिए कनेक्शन बिल्कुल ओके है। हमारे ये वीडियो आपका थोड़ा सा भी नॉलेजेबल लगा, हमको लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करना, सब्सक्राइब ज़रूर करना। ठीक है दोस्तों, देखिए साउंड क्लियर। नमस्कार, एकदम नीट एंड क्लीन साउंड आ रहा है। ठीक है दोस्तों, जाते जाते एक सब्सक्राइब, लाइक ज़रूर करना ताकि हमें मोटिवेशन मिले। आपका ख्याल रखिए, नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगा। अभी के लिए इतना ही। थैंक यू सो मच।